दोस्तों हम आज आपको बनाना बताएंगे टंकी के पानी का मीटर, जो कि टंकी भरने पर बीप करेगा, आवाज़ करेगा। तो दोस्तों उसके लिए हम यूज करेंगे बोतल स्प्राइट की, जो कि आप लोग फेंक देते हैं क्योंकि बोतल पानी में डूबती नहीं है। और उसके ढक्कन में होल कर लेंगे और इस तरीके से एक रॉड को लगा लेंगे। दोस्तों मैं सिंपली आपको आइडिया दे रहा हूँ बनाने के लिए, काफ़ी सिंपल है। अगर आप वीडियो मांगो तो कमेंट कर देना। दोस्तों इस रॉड को सीधा कनेक्ट कर देना है। आप चाहे तो इस साइड से होल कर लें, नहीं तो मैंने तो आपको दिखाने के लिए ऊपर ही से कील की हेल्प से ये बना लिया है। देखिए ये सिंपली मूव कर सकता है अप डाउन। दोस्तों ये हमने कुछ मेटल की 2 प्लेट ली थी, उसमें हमने वायर को अच्छे से सटा के रखा है, दोनों को लगा दिया है। और एक ऊपर इस रॉड में, ये आप थोड़ा सा देख सकते हैं, देखिए मैंने डोरी अच्छे से लगा दी है इसमें वायर को, काफ़ी अच्छा लगा है, बिल्कुल इसमें लूजन नहीं है। और ऊपर भी मैंने देखिए रॉड में इस तरीके से मेटल टेढ़ी करके लगा दी है। मैं आपको पास से दिखाता हूँ। दोस्तों चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट तो जरूर कर देना। देखिए इसको इस तरीके से मैं टेढ़ा करके लगा दिया है, जो कि नीचे आती है तो इन दोनों का करंट पास कर देता है इस साइड से इस साइड, तो बीपर बजने लगता है, की आवाज़ करने लगता है। देखिए इस तरीके से टच हो जाता है तो इस साइड का करंट इस साइड पास कर देता है। तो सिंपली इस वायर को आप लोगों ने कनेक्ट कर लिया है, इसमें कुछ नहीं करना है। बोतल को इसमें कस लेते हैं, पहले तो आप कस लें। दोस्तों मैं सिंपली आपको आइडिया दे रहा हूँ, आप अपने तरीके से बना सकते हैं इसको। मैंने सिर्फ आपके आइडिया के लिए वीडियो बनाया है। अगर आपको वीडियो चाहिए हो तो कमेंट कर सकते हैं, तो मैं आपको नया अच्छे से वीडियो बनाकर डाल दूँगा। देखिए ये दोनों वायर हमने कनेक्ट कर दिए हैं। अब इन दोनों वायर में कुछ नहीं करना है, एक वायर में जो वायर हमने इसमें लगाया है जो वाइट कलर की, उसमें अपन दोस्तों ये बाजार है जो कि 20 से 40 रुपये में मिल जाता है बाजार में। ये मोबाइल की बैटरी है, बेकार कर देती है मेरे पास। दोस्तों तो इसमें सिंपली अपन लोगों को कुछ नहीं करना है, पॉजिटिव का वायर रेड में कर देना है, कनेक्ट को ब्लैक में कनेक्ट कर देना है। तो सिंपली जो बीपर का एक वायर लेना है, रेड को रेड में कनेक्ट कर दिया। देखिए इस तरीके से कर देना है, इसको हम अच्छे से कर देते हैं ताकि इसमें कोई लूजिंग ना रहे। आपके सिंपल आइडिया के लिए ये वीडियो बनाया मैंने। दोस्तों अब ये ब्लैक वाला वायर बचा है दोनों का, बजर का और बैटरी का। तो अपन लोग को ये वायर बचा था ना जो आगे रॉड वाला, तो उसमें दोनों को लगा देना, एक में बैटरी वाला ब्लैक और एक में बजर का ब्लैक। काफी सिंपल कनेक्शन है। अच्छे से लगा देते हैं हम इसको। देखिए काफी टाइट हो चुका है। दोस्तों तो कनेक्शन हो गया। अब मैं इसको अच्छे से फिट नहीं कर रहा हूँ क्योंकि मैंने तो आपके आइडिया के लिए वीडियो बनाया था। मैं आपको चेक करके दिखा देता हूँ। देखिए पी की आवाज़ सुन सकते हैं आप। जैसे ही इसको मैं टच कर देता हूँ तो आवाज़ आने लगती है, पी की आप सुन सकते हैं। देखिए जो अपन लोगों ने ऊपर की रोड में लगाया था ना, वो टच हो जाता है तो करंट इस साइड पास हो जाता है। दोस्तों अपन लोगों ने बोतल इसलिए यूज़ किया है क्योंकि ये
इस तरीके से आपको पानी कस में देना डूबता है नहीं कहीं है। पर और भी, या जैसे एमसील टंकी का या पानी फिर ऊपर किसी आएगा से तो अपने उसके वाटर साथ में टैंक में बोतल भी पेस्ट कर ऊपर देना आएगी, है। बोतल ऊपर आएगी। दोस्तों बोतल तो पानी में दोस्तों जो डूबती अपन नहीं है, ने ऊपर जैसे एक पानी मीटर आपका लगाया था वो ऊपर उसमें होगा टच हो जाएगा। तो बोतल टच हो आपकी ऊपर जाएगा होती तो उसमें जाएगी से इसका करंट और पास हो इस जाएगा और जगह पे आपके बजर ये टच बजने हो लगेगा। जाएंगी तो देखिए आवाज़ मैं आने आपको लगी इस पानी में तरीके से। जाकर भी दिखा देखिए देता हूँ। अभी मेरे पास टैंक तो नहीं है, बीप मैं करने जहाँ वीडियो लगेगा बना आपका। रहा हूँ, देखिए लेकिन इधर पर फिलहाल अच्छी मैं तरीके से पानी तो चलो है, आपको पानी में जाकर भी दिखा तो देते पानी हैं। में जाके मैं आपको दिखाता हूँ। दोस्तों हम पानी में आ देखिए चुके दोस्तों हैं, मैंने ये आपको इस लगा दिया तरीके है पानी में। से इसको आप समझ लीजिए लगा कि देना है। पानी में ये जैसे ही लगा आपका है और पानी टंकी ऊपर आपकी होगा भर रही है। तो बोतल तो भी देखिए आपकी बोतल ऊपर ऊपर आती आती जाएगी। जा रही है। फिर इस जैसे तरीके से बोतल आपका ऊपर ये अटक आएगी और जाएगा तो उसमें टच आवाज़ हो आने जाएगी लगी। तो देखिए आवाज़ आने लगेगी, आप सुन सकते हैं क्लियरली। बोतल इसमें डूब नहीं रही है ये बिल्कुल। दोस्तों चलता फिरता है कहीं भी, आप जैसे किसी भी दोस्तों में आपने ये बॉल लगा के छोड़ दी मैंने है। तो चलता फिरता बनाया था, आप इसको फिक्स कर सकते हैं। अगर आपको चलता फिरता बनाना है, जैसे कि अपन बॉल डली छोड़ देते हैं और किसी और काम में लग जाती हैं, तो उसको आप बना सकते दोस्तों हैं। अगर आप इसको चलता फिरता बनाना है तो आप सिंपली इसमें कुछ नहीं करना है, इधर से एक और वुडन पार्ट लगा देना है ताकि ये किसी भी चीज़ में अच्छी तरीके से इस तरीके से ऐसा फंस जाए। अभी मैं आपको लगा के तो नहीं दिखा रहा हूँ, अगर आप इधर से लगा देंगे दोनों साइड से तो ये इस तरीके से अटक जाएगा यहाँ पे, और फिर आप अपना कोई भी काम कर सकते हैं। जैसे ही आपका टंकी भर जाएगी तो आपको आवाज़ आने लगेगी।